अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाक कोयल फूड चैनल में आपका मोस्ट वेलकम। ये कुछ दोस्तों की फरमाइश पे आपकी मैं एक मतंजन की रेसिपी शेयर करने लगा हूँ आपको। ये आप एंड तक देखें क्योंकि कमर्शियल एक मतंजन है, वो 3-4 रेसिपी है इसकी। एक कमर्शियल मतंजन वो जो ब्याह शादियों में मैरिज हॉलों में पकता है वो भी मेरे पास है, लेकिन वो क्या है, टाइम लगता है ज़्यादा, मेहनत बहुत है। ये एक बहुत ही ईजी है ताकि आसानी आप घर पे बना सकें। तो ये आप एंड तक देखें ताकि कोई कमी पेशी ना रह जाए, आपका मटेरियल ज़ाया ना हो और अच्छी बने। इसके लिए क्या है, मैंने तकरीबन 1 कप चावल मैंने इसकी मेजरमेंट इस कप से की है। ये देखो, एक कप चावल बासमती, उसको मैंने चूल्हे के ऊपर रख दी है। इसके ऊपर 5-6 लौंग डाले हैं। ये तकरीबन 95% तक जो है ना, इनको उबालना है, ज़्यादा फुल नहीं। उसके बाद ड्राई फ्रूट में ये देखो जाएगा, ये कोकोनट, 5-6 छुहारे, सब्ज़ इलायची आपने यूज़ करनी है। ये थोड़ी महंगी है लेकिन टेस्ट अच्छा है इसका। उसके बाद पिस्ता बादाम और 5-6 सब्ज़ इलायची। ये देखो, ये नारियल का बराता, नारियल पाउडर, 2-3 दालचीनी और 5-6 लौंग, अलमराई सऊदिया के प्योर देसी घी 1/4 कप से थोड़ा सा कम। यानी अगर आप ये चम्मच यूज़ करोगे ना तो ये 3 चम्मच है। उसके बाद आधा लेमन जाएगा। चीनी, 1 कप चावल है तो उससे आप अपनी पसंद के मुताबिक यानी तकरीबन कोई आधा इंच कम रख लेना। उसके बाद मैं ये 3 फ्लेवर यूज़ कर रहा हूँ कलर के, रेड, ग्रीन और येलो, और ये केवड़ा सेंट। इंशाल्लाह बहुत ही अच्छी बनेगी रेसिपी, आप भी ज़रूर बनाएं। ये चावल जो है ना, इनमें तकरीबन अभी लेमन के कोई थोड़े से ड्रॉप ऐड करने लगा हूँ मैं। इससे क्या है, चावल निखरी के बन जाएंगे और बड़े अच्छे लगेंगे ये। उसके बाद थोड़ा सा ऑयल जो है ना इसमें डालना है, 1-2 चम्मच बस। इसको हिला देना। ये देखो, बस 95% जो है ना, क्योंकि ज़्यादा ये थोड़े कम उबालेंगे ना तो वो फिर क्या होता है कि जब वो हमारा मतंजन तैयार होता है तो चावल अकड़ जाते हैं, वो कोई टेस्ट नहीं आता फिर उसका। देसी घी की जगह आप दूसरा ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं, टेस्ट नहीं है। देसी घी जो है, ये आप भी जब भी बनाओ तो देसी घी यूज़ करें। बाकी मेरा चैनल वो सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर दिया करें, लाइक भी करें, दोस्तों को शेयर भी करें, क्योंकि फिर क्या, मेरी कोई भी आइंदा नेक्स्ट आने वाली कोई भी रेसिपी है ना, वो खुद ब खुद आप तक पहुंच जाएगी। बहुत शुक्रिया फ्रेंड्स। ये अभी मैं आपको बताता हूँ, चावल तैयार होते हैं फिर बताता हूँ मैं। हाँ तो दोस्तों, ये चावल जो हैं ये हमारे तकरीबन ड्राई हो गए हैं, देखा। और कढ़ाई रख दी है चूल्हे के ऊपर। तो अभी जो है ना, इसमें सब घी डालना है। घी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे इलायची और दालचीनी और लौंग। ये वो 3 चम्मच जो मैंने आपको बताए थे वो डाल दिए देसी घी के। और ये सब्ज़ इलायची है कुचली, दालचीनी के 2 पीस, 5-6 लौंग, ये भी जाएंगे इसमें। ये भी थोड़ा कोई 2-3 मिनट जो है ना वो कड़कड़ाती है ना, तो फिर बाकी चीज़ें जो है ना फिर मैं ऐड करता हूँ। साथ साथ आपको बता रहा हूँ, सेम टू सेम इसी तरह ही आपने बनाना है।
ये बस अभी 1-2 मिनट के बाद जो है ना हमने चावल डालने हैं इनमें, चीनी बाद में। घी में चावलों को 2-3 मिनट बाद अच्छी तरह जो है ना मेल्ट करना है ऐसे। साथ ही अब क्या करना है, ये चीनी जो थी ना वो 1 कप से थोड़ी कम वो डाल दूँगी। चीनी से पहले ये ड्राई फ्रूट, किशमिश, छुहारे, गरी वगैरह इनको थोड़ा मिक्स करना है आपस में। ये मिक्स हो गए हैं, अभी चीनी ऐड कर दो, गरी का पाउडर भी डाल दो साथ ही। ये चीनी ऐड करनी है साथ ही, इसको हिलाना है अभी आग जो है ना हाई फ्लेम रखना है, क्योंकि इसकी कि चीनी जो है ना ये अभी अपना पानी छोड़ेगी ना तो वो खुश्क करना है सारा पानी। अगर ये पानी अभी ज़्यादा हो जाए तो आपने घबराना नहीं, ना ही परेशान होना है कि ये बहुत पानी हो गया, क्योंकि वो जज़ब कर लेंगे ना चावल। हाँ तो फ्रेंड आप देख रहे हैं ये चीनी का पानी एकदम खुश्क हो गया है। अभी ये जो कलर है ना ये ऐसे ऐड करने हैं कि जो ग्रीन कलर है ये देखा ना, ये थोड़ा थोड़ा डार्कर कलर, उसमें 1-1 चमची जो चावल उबाले थे ना वो ऐड किए हैं इसमें। अभी ये जो चमची वाले चावल है ना ये हमने इधर रखने हैं। ये आ गए, ये आ गया ये रेड कलर में, ये आ गया येलो कलर। ये इस तरह ऐड करनी है आपने। ये अभी इसको हल्का सा दम लगाना है तकरीबन 5 मिनट, उसके बाद फिर मिक्स करना है, मैं आपको बताता हूँ। हाँ तो दोस्तों जो दम दिया हुआ था वो टाइम जो 5-6 मिनट वो हो गया। अभी देखते हैं, अभी इनको मिक्स करना है। ये देखो माशाल्लाह बहुत ही प्यारा कलर निकला है, और वो घी भी इतना ज़्यादा नहीं है। और कलर जो है ना आपने, कुछ लोग जो है ना वैसे ही ऊपर वो ड्रॉप टिपका देते हैं, लेकिन वो तरीका सही नहीं है, क्योंकि वो एक ही जगह जो है ना कई बार लग जाते हैं। ये देखो बहुत ही प्यारा कलर निकला है, ये देखो। अभी इसके ऊपर ना केवड़ा थोड़ा सा ना 3-4 ड्रॉप ये देखो। बहुत ही प्यारी प्यारी खुशबू आ रही है। ये देखो बहुत ही अच्छे कलर निकले हैं। आप भी इसी तरीके से बनाएं, और प्लीज़ दुआ में याद रखना, और सब्सक्राइब करना और लाइक करना प्लीज़। इंशाल्लाह दो नेक्स्ट रेसिपी है ना वो मैं आपको दूंगा कि मुतय्यन दूध में कैसे पकता है, वो उसका टेस्ट इससे भी ज़्यादा आएगा, क्योंकि वो ऐसे है कि जैसे आप खोए वाले चावल खा रहे हैं। लेकिन ये भी बहुत, आप घर पे बनाएं, ये भी बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ही अच्छी लगेगी आपको, तो आप ज़रूर घर पे बनाएं। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।